हम आपको एक बड़ी खबर बताने रहे। छत्तीसगढ़ समेत पूरे देश भर में जो है कुत्ते काटने के इंजेक्शन जो एंटी रेबीज जो है खत्म हो चुका है। इसको लेकर के स्वास्थ्य विभाग काफ़ी गंभीर विषय बना हुआ है। 2 महीने से छत्तीसगढ़ समेत देश भर में कहीं भी एंटी रेबीज जो है इंजेक्शन नहीं मिल रहा है। तो इसे लेकर के शासन जो है काफ़ी गंभीर हो गया है और लगातार स्वास्थ्य विभाग में सीजीएमएससी में खरीदी नहीं हो पा रही है। तो लोगों को जो है इंजेक्शन नहीं मिलने की वजह से 2-2 महीने से भटक रहे। वही गंभीर विषय ये है कि अब जिनको कुत्ते ने काट दिया है वो लोग जो है संक्रमण फैला रहे लोगों पर। तो इसको लेकर के स्वास्थ्य विभाग गंभीर मंथन भी कर रहे हैं, लेकिन क्यों नहीं मिल रहा है इसकी वजह ये बताया जा रहा है कि कंपनी सप्लाई नहीं कर रही है। सप्लाई इस वजह से नहीं कर रही कि शॉर्टेज बहुत चल रहे। तो देश भर में गंभीर मसला बना हुआ है। अंबेडकर अस्पताल, जिला अस्पताल समेत सभी सरकारी अस्पतालों में जो है मरीजों को भटकना पड़ रहा है और वो मरीज जो है लोगों को और संक्रमण फैला रहे हैं, क्योंकि जिनको एक बार कुत्ता काट दिया जाता है वो गंभीर हो जाते हैं और कुत्ते काटने के बाद उनको इंजेक्शन अगर नहीं लगाया गया 1 दिन के भीतर में, 24 घंटे के अंदर में, तो वो उसकी मौत भी हो सकती है। तो गंभीर मामला बना हुआ है। तो लगातार इसका स्वास्थ्य विभाग भी गंभीर हो चुका है। वही स्वास्थ्य विभाग के कई जिम्मेदार अधिकारियों को यह भी मालूम नहीं है कि एंटी रेबीज इंजेक्शन लाना भी है। सीजीएमएस से कई समय से खरीदी भी नहीं कर पा। तो खबरें भी और है, बनी रहे glip.in के साथ। For more information, log on to www.clips.in.